वन एंड ओनली हरिचंद स्टील एंड बिल्डर्स पर ही मिलेगी आपको सबसे बढ़िया और सबसे बेस्ट क्वालिटी, बेस्ट प्राइस, बेस्ट क्वालिटी एंड विद प्रूफ। यस सर, बेस्ट प्राइस बेस्ट क्वालिटी आपको दिखा दी जी, विद प्रूफ। आपको हम बताते हैं आगे की वीडियोस में मेट्रो पिलर्स में यूज होते हैं। क्या आपके घर में लगा के दे रहे हैं, घर में लगा कर दे रहे हैं आपको ये लगा के दे रहे हैं। मेट्रो पिलर में यूज होता है पर आपको आपके घर में लगा के दे रहे हैं मेट्रो पिलर वाली मजबूती। ओके, जो पिलर मेट्रो का होता है वैसा ही पिलर आपके घर का होगा, घर का होगा, वही मजबूती सेम। आप बोल सकते हैं हमारा घर मेट्रो स्टेशन से कम ना। सबसे बड़ी बात ये है आपको यहाँ एक ही छत के नीचे, एक ही ऑफिस के नीचे हर चीज मिलेगी। सीसीटीवी कैमरास, हर चीज, ऑल ओवर हर तरह की कलेक्शंस अवेलेबल है आपके पास। कलेक्शन अवेलेबल है हमारे पास, कोई ऐसी कलेक्शन नहीं जो हमारे पास अवेलेबल ना हो। क्या बात है। इंटीरियर डिजाइनिंग तक हम आपको करवा के दे रहे हैं। अगर आपका घर है उसमें आपको गेट लगवाना है, गेट की फैसिलिटी हम आपको दे रहे हैं। खाली फर्नीचर की फैसिलिटी है वो हम आपको दे रहे हैं। खाली एक्सटीरियर डिजाइन करवाना है उसकी फैसिलिटी अवेलेबल है। खाली इंटीरियर डिजाइन करवाना है उसकी फैसिलिटी अवेलेबल है। हेलो फ्रेंड्स, बैक अगेन विद द न्यू वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको लेकर आया हूँ जनकपुरी में हरिचंद बिल्डर्स पर, और यहाँ पर आपको मैं सारी वैरायटीज़ कवर करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको स्टील गेट्स मिल जाएंगे, रेलिंग्स मिल जाएंगी, और ओवर हर तरह की कलेक्शंस में डील करते हैं। चलिए आपको भैया से मिलवाते हैं। स्वागत है आपका हरिचंद स्टील एंड बिल्डर्स पर। आप देख रहे हैं अपना YouTube चैनल उस्मानके व्लॉग्स। मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट ऋत्विक। आज आपके लिए लेके आए हैं हरिचंद बिल्डर्स का फर्स्ट एपिसोड। आप देख रहे हैं हमारी इस टाइम पे हम लोग डील करते हैं ऑल टाइप ऑफ स्टील प्रोडक्ट्स एंड बिल्डिंग कंस्ट्रक्शंस। ठीक है, हर टाइप के बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन एंड स्टील प्रोडक्ट्स हमारे यहाँ बनाए जाते हैं। और जैसे हमारा नाम भी हरिचंद स्टील एंड बिल्डर्स, और स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन। नाम में ही स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन है कि हर चीज मजबूती के साथ में ही मिलेगी। एक फाउंडेशन ही जो होती है वो हम स्ट्रॉन्ग रखते हैं, बेसिकली वही स्ट्रॉन्ग रहनी चाहिए। और हमारे कॉन्टैक्ट नंबर है 8130589716 एंड 8178501096। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, मॉडर्न गेट, एसएस, एमएस एंड वुडन, स्टील फर्नीचर, वुडन फर्नीचर एंड एक्सटीरियर डिजाइनिंग, इंटीरियर डिजाइनिंग, सेल एंड परचेज। क्या बात है, मतलब सारी डील्स कर रहे हैं इस वक्त आप। अगर आप एक बार यहाँ पे हरिचंद स्टील एंड बिल्डर्स पे आए हो, आपको और कहीं जाने की नीड ही नहीं पड़ने वाली। अगर एक बार आप यहाँ आए तो आपको कहीं जाने की नीड ही नहीं है सर। सबसे बड़ी बात ये है आपको यहाँ एक ही छत के नीचे, एक ही ऑफिस के नीचे हर चीज मिलेगी। सीसीटीवी कैमरास, हर चीज, ऑल ओवर हर तरह की कलेक्शंस अवेलेबल है आपके पास। कलेक्शन अवेलेबल है हमारे पास, कोई ऐसी कलेक्शन नहीं जो हमारे पास अवेलेबल ना हो। क्या बात है। इंटीरियर डिजाइनिंग तक हम आपको करवा के दे रहे हैं। अगर आपका घर है उसमें आपको गेट लगवाना है, गेट की फैसिलिटी हम आपको दे रहे हैं। खाली फर्नीचर की फैसिलिटी है वो हम आपको दे रहे हैं। खाली एक्सटीरियर डिजाइन करवाना है उसकी फैसिलिटी अवेलेबल है। खाली इंटीरियर डिजाइन करवाना है उसकी फैसिलिटी अवेलेबल है। अगर आपको अपना प्लॉट बेचना या खरीदना है उसकी भी फैसिलिटी अवेलेबल है। अगर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है सर वो तो आपको कहीं जाने की नीड ही नहीं है। क्या बात है, मतलब अगर कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो रही हैं या फिर आपके थ्रू करा रहे हैं तो उसके अंदर सारी कलेक्शंस आप करके देंगे। सीसीटीवी कैमरास, गेट्स, पूरी फुल सिक्योरिटी के साथ में। सिक्योरिटी डोर लॉक्स आगे हम आपको दिखाएंगे, हमारे पास सिक्योरिटी डोर लॉक्स तक हैं। हम आपको कुछ सैंपल दिखाएंगे कि बिल्डिंग में हम किस तरीके से पाइप या किस तरीके से सरिये या किस तरीके से टीएमटी पार्ट्स यूज करते हैं जी। आप सब कुछ देखेंगे इसी वीडियो के अंदर। फर्नीचर वगैरह भी रेडी करके देते हैं सर आप? फर्नीचर वगैरह भी आपको रेडी मिलेगा, सब हमारे पास रेडी मिलेगा आपको। जैसे हमने बताया आपको स्टील एंड फर्नीचर, स्टील फर्नीचर भी हमारे पास, वुडन फर्नीचर भी अवेलेबल है, वुडन गेट्स भी अवेलेबल है। ओके, हर चीज मॉडर्न क्लास मिलेगी आपको, और सारी एक्सक्लूसिव कलेक्शन ही होती है हमारे पास। और बेसिकली हम लग्जरी आइटम्स में डील करते हैं, और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन भी आपको फुल लग्जरी ही करके देंगे। एकदम पूरी लग्जरी टाइप की बिल्डिंग आपको रेडी करके देते हैं। आगे हम आपको अपनी बिल्डिंग्स भी दिखाएंगे जो अंडर कंस्ट्रक्शन चल रही है और वो रेडी टू सेल भी है। हम ऑफिस में लेके आए हैं। ओके, यहाँ पे हम आपको कुछ सैंपल चेक करवा रहे हैं कि किस तरीके से हम आपकी बिल्डिंग अगर हम बना रहे हैं तो क्या क्या हम वहाँ यूज कर रहे हैं। और जब भी अगर आप हमारे पास आएंगे इसी तरीके से आपको सैंपल चेक करवाए जाएंगे। जैसे आप फाइनल करेंगे उसके बाद जो सैंपल आप फाइनल करेंगे उसके अकॉर्डिंग हम आपकी बिल्डिंग में सामान यूज करेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है हमारे लिए कस्टमर सेटिस्फेक्शन मस्ट है। जब आप सेटिस्फाई होंगे तभी हम प्रोडक्ट जो आप सिलेक्ट करोगे वो यूज करेंगे। अगर आप यहाँ पर आते हैं हरिचंद स्टील एंड बिल्डर्स में तो यहाँ पर आपको फुल सेटिस्फेक्शन मिलने वाली है। मिलेगी। एक छत के नीचे आपको हर चीज मिल रही है। देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कैमरास, ओके, वुडन फर्नीचर का सारे सैंपल्स, ठीक है, इसमें टफ एंड ग्लास के सैंपल्स, ठीक है, आप ये देख सकते हैं यहाँ पे टफ एंड ग्लास के सैंपल्स सारे आपको सैंपल्स में अवेलेबल हैं। ठीक है, वुडन गेट जो आप आजकल गेट सारी फैसिलिटीज आप प्रोवाइड करा रहे हैं। सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड करवा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात स्टील का, स्टील गेट्स जो आपके घर की
लुक को बढ़ाता है और आपके मेन बताता है कि घर कैसा दिख रहा है जी। मेन गेट से ही पता लगा सकता है बंदा, जब गेट देखता है तभी बताता है कि एक घर कैसा होगा। बिल्कुल, मेन गेट देखने के बाद ही पता चलता है घर अंदर से कैसा होगा। तो लग्जरीनेस उसी से ही पता लग पाएगी कि आपका गेट कैसा है जी। तो गेट के लिए हमने यहाँ सारे सैंपल्स लगाए हुए हैं। इसमें जो आपने सैंपल सिलेक्ट करो, आपको जोन सा पाइप पसंद आ रहा है, जस्ट जैसे कि अभी मैंने आपको ये वुडन की चौखट दिखाई है जी, सेम में हमारे पास आयरन की है। आयरन की भी अवेलेबल है आपके पास? लोहे की चौखट है ओके, प्लस में वुडन के साथ में ये स्टील की चौखट अवेलेबल है हमारे पास। क्वालिटी की बात करें सर, स्टील की क्वालिटी कैसी होती है आपकी? स्टील की क्वालिटी स्टील आपका लाइफ टाइम गलने की गारंटी हम दे रहे हैं। फुल गारंटी दे रहे हैं? गारंटी दे रहे हैं लाइफ टाइम गलने की इसके ओके। अगर लाइफ टाइम में कभी भी ये गलता है जी, आपके पास या कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आप फुल रिप्लेसमेंट करवाइए हमसे, कोई दिक्कत। फुल रिप्लेसमेंट 100% रिप्लेसमेंट करके देंगे आपको, चाहे कितने भी 10 साल बाद 20 साल बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम आएगी। ये स्टील की चौखट में, स्टील की चौखट के अंदर क्या बात है, क्योंकि स्टील एक ऐसी चीज है जो सबसे बढ़िया चल रही है आजकल। बिल्कुल, बहुत ज्यादा ट्रेंड में है इस वक्त। और सबसे बड़ी बात ये है कि हर चीज आपको प्रूफ के साथ दी जाएगी। प्रूफ के साथ कोई भी चीज आपको बिना प्रूफ के दी नहीं जाएगी। जैसे देख रहे हैं इस पे भी जिंदल स्टील सारी आपको ब्रांडिंग करके दे रहे हैं, फुल ब्रांडिंग के साथ कोई लोकल प्रोडक्ट नहीं है, सारा प्रोडक्ट आपके ब्रांडिंग के साथ आएगा। आप खुद अपनी ब्रांडिंग उतारेंगे, हम आपको बिना अनटच देंगे, सिर्फ सेट करके हम अपनी खुद उतारेंगे जी। और जैसे देख रहे हैं हमारे पास सारे सैंपल लगे हैं स्टील की चौखट के। ये एक सैंपल है हमारे पास, ये आयरन की चौखट का सैंपल है हमारे पास। और आजकल एक लेटेस्ट डिजाइन भी चल रहा है जिसमें क्या होता है, गेट्स में फेंटर मैक्स लगती है जी, गेट्स के अंदर। ये देखिए ओके, वो फेंटर मैक्स शीट है, इसको एक्सप्रेस शीट भी लोग बोलते हैं, फेंटर मैक्स भी लोग बोलते हैं, और बहुत नामों से शीट जानी जाती है, पर गेट में यूज होती है। गेट में यूज होती है ज्यादातर यूज होती है ओके। देख सकते हैं मजबूती आपको बहुत ज्यादा मजबूत है, क्वालिटी वगैरह बेस्ट मिलने वाली है आपको हरिचंद स्टील्स एंड बिल्डर्स पर। सबसे बढ़िया क्वालिटी ऑल ओवर दिल्ली की सबसे बढ़िया क्वालिटी आपको यही मिलेगी। इसके अलावा वन एंड ओनली हरिचंद स्टील एंड बिल्डर्स पर ही मिलेगी आपको सबसे बढ़िया और सबसे बेस्ट क्वालिटी प्राइस के साथ BBW भी हमारे पास, ठीक है। BBW कोई पीछे नहीं रहा, BBW भी हमारे पास ओके। BBW की फुल फॉर्म मैं आपको बताता हूँ, बेस्ट प्राइस बेस्ट क्वालिटी एंड विद प्रूफ। यस सर, बेस्ट प्राइस बेस्ट क्वालिटी आपको दिखा दी जी, विद प्रूफ आपको हम बताते हैं आगे की वीडियोस में, या भी आगे आप कंटिन्यू देखते जाइए, उसमें आपको विद प्रूफ का भी बताएंगे कि प्रूफ कैसे दे रहे हैं, ठीक है। और बाकी अभी हम आते हैं अपनी मेन चीज पर, मकान के अंदर, ठीक है। सरिया ये देखिए, जिसपे घर टिकता है, घर की नींव रहती है और फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग रहती है। ये भी हमारे पास सारे अवेलेबल है, 8 mm 10 mm 12 mm 16 mm 20 mm 25 mm दिखाई। क्या बात है, क्वालिटी देखिए आप, सर आप क्वालिटी बहुत ही जबरदस्त क्वालिटी। और प्लस ये ज्यादातर मेट्रो पिलर्स में यूज होते हैं। क्या आपके घर में लगा के दे रहे हैं, घर में लगा कर दे रहे हैं, आपको ये लगा के दे रहे हैं, मेट्रो पिलर में यूज होता है, पर आपको आपके घर में लगा के दे रहे हैं मेट्रो पिलर वाली मजबूती ओके। जो पिलर मेट्रो का होता है वैसा ही पिलर आपके घर का होगा। मिल रहा है आपको डोम कैमरा, ठीक है, बुलेट कैमरा प्लस में डोर कैमरा सर, डोर कैमरा इसमें क्या होता है, आपको अगर आपने अपने डोर पे या कहीं गेट के बाहर ऐसे लगा दिया और बाहर एक कैमरा लगा दिया जी, उसमें आपको घर के बाहर झाँकने की नीड ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है। बेल बजाएगा, जस्ट आपको ऐसे आवाज आएगी, बेल बजाएगा, इस पे स्क्रीन शो होगी ओके। स्क्रीन देख के आप देखो नॉन है तो आप खोलो, नहीं तो मत खोलो, जय राम जी छोड़ दो। जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, सारी मैन्युफैक्चरिंग हमारी खुद की है, तो आप यहाँ स्टील के गेट्स तक चेक कर सकते हैं, जितना भी आपके यहाँ मटेरियल लगेगा सारी हमारी खुद की मैन्युफैक्चरिंग है। और देख सकते हैं पूरा काम यहाँ मजबूती के साथ और एक विश्वास के साथ दिया जा रहा है। और हमारे यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलता है कि आप लोग अपने गेट्स वगैरह कुछ भी अगर आप हमसे बनवा रहे हैं, या फिर अगर बिल्डिंग्स तक बनवा रहे हैं, अपना फर्नीचर बनवा रहे हैं, या कुछ भी काम करवा रहे हैं, तो आप लोगों को फुल सिक्योरिटी मिलेगी। हम आपको एक वायरलेस CCTV कैमराज दे रहे हैं, जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि 24/7 व्यू आपके काम कैसे चल रहे हैं और किस टाइप से यहाँ काम हो रहा है। सारी मैन्युफैक्चरिंग हमारे यहाँ खुद की होती है। अभी कंस्ट्रक्शन वर्क चालू है,
तो बेसिकली यहाँ आपको क्वालिटी दिखाने लगे कि किस टाइप की क्वालिटी यूज हो रही है यहाँ पे। ठीक है। तो देख सकते हैं कि जैसे कि आपको गेट के सैंपल दिखाए थे जी, तो ये वही वाला गेट है, लैमिनेट था आपका पूरा, आप चेक कर सकते हैं लैमिनेट हुआ हुआ ये। आपको जैसे ऑफिस में हमने सैंपल्स दिखाए थे, ये उसी सैंपल का ही एक पार्ट है। ठीक है, उसी सैंपल का पार्ट है इस तरह से, भाई उसी सैंपल का बोर्ड वुडन के अंदर, ये वुडन के अंदर बोर्ड है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि पूरी फ्लोरिंग वगैरह यहाँ की गई है प्रॉपर तरीके से। ठीक है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग है और रेडी टू सेल भी है। ओके, ठीक है। और अगर आप बाय भी करना चाहते हैं तो भी आप हमारे पास आए, और अगर कंस्ट्रक्ट करवाना चाहते हैं तो भी हमारे पास आ सकते हैं। क्या बात है, ठीक है। कंस्ट्रक्शन से लेकर सेलिंग एंड परचेज तक सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, और आसान किस्तों में। आसान किस्तों में? आसान किस्तों में ओके, आप अपना फ्लोर खरीद सकते हैं इजीली, बहुत आसान किस्तों में। बहुत भैया काफी ऊपर लेकर आ गए आप, पैर भी दुख गए। लिफ्ट वगैरह नहीं है क्या यहाँ पर? लिफ्ट सर आओ आपको दिखाते हैं। तो लिफ्ट का काम थोड़ा सा अंडर कंस्ट्रक्शन है, थोड़ी लाइट का इशू है यहाँ पर। हाँ, लिफ्ट यहाँ पे अवेलेबल है इस तरह से। लिफ्ट का थोड़ा कंस्ट्रक्शन में चालू है काम, चालू है लेकिन अवेलेबल है। हाँ, लिफ्ट अवेलेबल है। लिफ्ट के साथ साथ कार पार्किंग भी अवेलेबल की जा रही है आपको, बाइक पार्किंग भी अवेलेबल है, और रोड की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। सीधा डायरेक्ट रोड 25 फुट रोड से लिंक है, जहाँ से जनकपुरी सीवन माता चंदन देवी के सामने रोड आ रही है, 25 फुट रोड सीधा रोड कनेक्ट। एंड सबकी रेंज एंड सबके आसपास की लोकेलिटी बहुत बढ़िया होती है, प्रीमियम होती है, और जितने फ्लैट्स में हम डील करते हैं सारे लग्जरी होते हैं। आगे इस फ्लैट का थोड़ा सा हम आपको व्यू दिखाते हैं, जैसे कि देख सकते हैं ये किचन है। ठीक है, ये किचन है, साइज देख सकते हैं कितना बड़ा साइज है। क्या बात है, बहुत ही ह्यूज साइज है इसका। इसमें 2 से 3 बंदे बहुत इजीली खड़े हो सकते हैं। तीसरा रूम है, इसके साथ भी बालकनी अटैच है। सबसे बड़ी बात बालकनी अटैच है। मैंने बताया था आपको लग्जरी एंड प्रीमियम ही मिल रहा है। लग्जरी एंड प्रीमियम में हर रूम के साथ बाथरूम अवेलेबल है और हर रूम के साथ बालकनी अवेलेबल है, बालकनी भी अवेलेबल है। और यहाँ पे आपको अलमारी भी दी जाएगी, अलमारी वगैरह की। ठीक है, वुडन की अलमारी दी जाएगी, और सारे के सारे गेट सारे लग्जरी पैटर्न में लगे हुए हैं। क्या बात है, कोई भी पुराना ओल्ड फैशन यूज ही नहीं किया है। सब कलेक्शन, सब न्यू कलेक्शंस हैं, लेटेस्ट न्यू कलेक्शंस ही अवेलेबल यहाँ की जाती है। ठीक है, और जाली भी आप देख सकते हैं किस तरीके से, नॉर्मल जो जाली लगती थी वो शीशा लगता था। ओके, तो ये डिजाइनिंग के लिए आप जाली देखिए किस तरीके से, डिजाइनिंग बहुत ही जबरदस्त करी गई है इसके ऊपर। आप देख सकते हैं कारीगरों की बहुत ज्यादा मेहनत लगी हुई है इसमें। ओके, पूरी कारीगरों की मेहनत है, पूरा काम फिनिशिंग के साथ मिल रहा है आपको फ्लैट्स का। ठीक है, ये पार्किंग है यहाँ की। ओके, इस तरह से काफी यूज साइज है पार्किंग का भी, काफी यूज साइज है। छोटे मोटे कैटरिंग वगैरह आप कर सकते हैं। यहाँ पे टाइल्स में भी टाइल्स लगा के दी जाएंगी यहाँ पार्किंग में आपको। फुल टाइल्स के मार्बल्स वगैरह रखे हुए हैं, सब मार्बल्स वगैरह लगे हुए हैं, और ऊपर आपको पीओपी भी दी जा रही है। छोटी मोटी गैदरिंग आप कर सकते हैं यहाँ पे। ये अब आपको दूसरी साइड पे लाए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये भी अंडर कंस्ट्रक्शन साइड है। ओके, यहाँ पे भी आपको ड्राइंग रूम है। ये इसकी वेट देख सकते हैं कि आपको काफी अच्छे सोफा वगैरह रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली सोफा वगैरह रखने में। ठीक है, और ये किचन एरिया इसका काफी बड़ा है, किचन एरिया इसका भी काफी बड़ा है। इसे 2 बंदे इजीली खड़े, 3-4 बंदे इजीली खड़े हो सकते हैं, इजीली खड़े हो सकते हैं। कितना बड़ा स्पेस है यहाँ का, काफी बड़ा स्पेस है, और सारा माल आपके सामने रखा हुआ है। ठीक है, ये देखिए सब ये काम रेडी है। ओके, के लिए आप बोर्ड देख सकते हैं, क्या थिकनेस कितनी है बोर्ड की, काफी काम फुल मजबूती, काफी हैवी दिया जा रहा है आपको। ओके, और ये हमारा बेडरूम है। टाइलिंग सबसे बड़ी बात होती है, फ्लोर में टाइल लगाई हुई है सर। क्या बात, पीओपी आप देखिए कितना सुंदर डिजाइन दिया हुआ है, बहुत ही जबरदस्त पीओपी का डिजाइन देखिए। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पे बैठ के अपने चाय पी सकते हैं इजीली बेडरूम के साथ कनेक्ट है। सबसे बड़ी बात जो हम बताते हैं अपने कस्टमर्स को, कि एक कनेक्टिंग टॉयलेट बेडरूम के साथ जरूर मिलेगा और किसी चीज की प्रॉब्लम नहीं आने वाली, कोई आपको लाइटिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ हम इजीली शूट कर पा रहे हैं बिना लाइट्स के, किस तरीके से यहाँ पर पूरी बालकनी कनेक्टिविटी दे रही है। ये देखिए पूरी बालकनी कनेक्टिविटी है यहाँ, सारी भी एसएस की ग्रिल्स लगेंगी। ठीक है, ग्रिल्स वगैरह लगेंगी सब। सबसे बड़ी बात यही है कि जितना वर्क आपको मिलेगा सारा का सारा बिल्डिंग्स में एसएस का 304 में मिलेगा। 304 में हैवी क्वालिटी के अंदर, पूरी हैवी क्वालिटी होगी, हर चीज हैवी होगी, मकान हैवी है सर, सब कुछ हैवी मिल रहा है। ओके, एक चीज आपको हैवी मिलेगी यहाँ पे, किसी चीज में कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली। हर चीज आपसे पहले चॉइस करवाई जाएगी, उसके बाद हम यूज करेंगे। अगर आपको सामान परचेज करना है, परचेजिंग के लिए हमने आपको दिखा दिया हमारे पास कितने ऑप्शन अवेलेबल है। आपके एरिया में भी ऑप्शन अवेलेबल है हमारे पास जी, जिस एरिया में आप हो उस एरिया में भी ऑप्शन अवेलेबल है। पर्टिकुलर एरिया के अंदर चाहिए तो वहां भी आप प्रोवाइड करा देंगे। एरिया ऑल ओवर इंडिया, ऑल ओवर दिल्ली एनसीआर में आपको फ्लैट्स अवेलेबल हो जाएंगे, प्लॉट्स अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आप कंस्ट्रक्ट करवाना चाहते हैं ऑल ओवर दिल्ली, ऑल ओवर इंडिया आपको कंस्ट्रक्ट करके देंगे, और आपको बस एक काम करना है, हमारे ऑफिस में विजिट करना है। ऑफिस में करना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर फुल एड्रेस दे रखा है, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको फुल गूगल मैप लोकेशन दी जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली आने की। और जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, BBW जी, बेस्ट प्राइस बेस्ट क्वालिटी विद प्रूफ। कंफ्यूज हो रहे होगे आप जी, विद प्रूफ के लिए हम क्या प्रूफ कर रहे हैं, तो आप लोगों को आपकी साइट पर सीसीटीवी कैमरेस का ऑप्शन दिया जा रहा है, वायरलेस सीसीटीवी कैमरास, जिसपे आप लोग 24/7
इजीली देख एक सकते मिनट भी हैं। आप बंद नहीं कर सकते, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से अपना चला के रखो। आईडी पासवर्ड आपके सामने बनाया जाएगा, आईडी पासवर्ड आपको दिया जाएगा, आपके पास पूरा एक्सेस होगा। आप जब चाहो अपनी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट होते हुए देख सकते हो। अगर आप दिल्ली में बैठे हो, आपको बिहार बिल्डिंग बनवानी है, अगर आप बिहार बैठे हो, आपको दिल्ली में बिल्डिंग बनवानी है, कोई इशू की बात नहीं है। आपको बिहार में आईडी पासवर्ड मिल जाएगा, आपको दिल्ली में आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। बिहार वाली बिल्डिंग दिल्ली में देख सकते हो, दिल्ली वाली बिल्डिंग आप बिहार में देख सकते हो। इसकी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। सारा काम पूरे ट्रस्ट के साथ, एक पूरे भरोसे के साथ दिया जाता है। हमारी टैगलाइन है ये स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन जी। नींव ही पक्की रहनी चाहिए सर, नींव पक्की रहेगी तभी कस्टमर का भरोसा रहता है। और ट्रस्ट ऑफ 2000 प्लस कस्टमर्स का है हमारे साथ। 2000 प्लस कस्टमर्स, 2000 प्लस कस्टमर। और हमारी दूसरी टैगलाइन है योर ट्रस्ट इज आवर प्रायोरिटी। आपका विश्वास हमारी पहली प्राथमिकता है। शॉप्स भी अवेलेबल है हमारे पास। ओके, देख सकते हैं कि एक हाईली मार्केट एरिया के अंदर पूरी मार्केट एरिया है ये। यहाँ पे आपके फ्यूचर के लिए काफी अच्छी शॉप है, वो भी सिर्फ साधारण आसान किस्तों में। क्या बात है, आसान किस्तों में ये शॉप भी आपको मिलेगी। हर चीज आपको हमारे यहाँ किस्तों में। अगर किसी को पर्टिकुलर लोकेशन के चाहिए तो वो भी प्रोवाइड करा देंगे आप जी। अगर आपको अपनी कोई लोकेशन बताओ, उस लोकेशन के पास भी हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे इजीली बहुत आराम से आपको प्रोवाइड हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, हरिचंद स्टील एंड बिल्डर्स पे आना है बस। हमारे ऑफिस पे विजिट कीजिए, आपकी सारी प्रॉब्लम्स स्क्रीन पर नंबर शो रहा है, किसकी क्वारी हो तो वो भी आप इजीली पूछ सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। स्क्रीन पर भी हमारा नंबर शो हो रहा है, और वैसे भी स्टार्टिंग मैंने नंबर बताया है आपको जी, आप हमें कॉल कर सकते हैं। और अगर आपको हमारे स्टील गेट्स की डिटेल्ड वीडियो देखनी है जी, तो उसके लिए हमारा यूट्यूब चैनल है हरिचंद स्टील का, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस पर आपको सारी हमारी लेटेस्ट कस्टमर डिटेल्स एंड कस्टमर रिव्यूज एंड जितने प्रोडक्ट्स हमारे यहाँ क्वालिटी यूज की जा रही है उसकी सारी डिटेलिंग आपको उसमें वीडियो उस चैनल पे आपको मिलेगा। फैसिलिटी हम आपको ये दे रहे हैं कि आप अपना फर्नीचर अपनी आंखों के सामने अपने घर में बनवा सकते हो। घर में बनवा सकते हैं? हाँ, अगर आप अपना फर्नीचर अपने घर में बनवा सकते हो, बस आपको हमें ऑर्डर देना है। आपके घर पे नेक्स्ट डे ही रॉ मटेरियल आ जाएगा एंड हमारी लेबर आएगी। उसके बाद से आपके घर पे फर्नीचर का काम होना शुरू हो जाएगा। जो भी आपको करवाना है, इंटीरियर एक्सटीरियर, या अगर आपको अपना नॉर्मल बेड्स वगैरह सोफा कुछ भी बनवाना है तो आपको घर में ही बनाया जाएगा। घर में ही बनाया जाएगा इजीली। अगर आप घर में बनवाना चाहते हैं तो वो आपको घर में बनाया जाएगा, नहीं तो आपको यहाँ से भी रेडी होकर मिल जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब भी कर लें हमारे चैनल को। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।